दोस्तों हर न्यू मॉडल में टाइमिंग चेन का मसला क्यों आ रहा है? आजकल के मॉडल में क्यों टाइमिंग चेन जल्दी खत्म हो जाती है? हमारी आज की ये वीडियो देखने के बाद आपकी बाइक में ये वाला टाइमिंग चेन वाला मसला बिल्कुल भी नहीं आएगा इंशाल्लाह। वेलकम टू ग्रैनी मोटर्स। आज हमारे पास है 2021 मॉडल का होंडा सिटी। आज इसके अंदर हम डालने वाले हैं टाइमिंग चेन और उसके साथ रोलर डालेंगे और इसकी ये प्रॉब्लम दूर करेंगे कि हर न्यू मॉडल में टाइमिंग चेन जल्दी क्यों खत्म हो जाती है। दोस्तों आप देख सकते हैं एकदम न्यू ब्रांड न्यू बाइक है। इसकी टाइमिंग चेन तकरीबन पहले से भी 3-4 दफ़ा डली हुई है। हमने जब इसकी टाइमिंग चेन निकाली तो इसके अंदर जो टाइमिंग चेन थी वो भी बिल्कुल घटिया कंपनी की बनी थी। और हम इसके अंदर जो टाइमिंग चेन डालने वाले हैं कोरोन लिफान की जेन्युइन होने वाली है। और इसके अंदर जो रूल इतने ख़त्म हो चुके थे कि आपको क्या कहें। और इसके साथ ऑयल पम्प वाली गरारी इतनी घस चुकी थी कि आप जैसे कि मोटरसाइकिल की गरारी से ख़त्म हो जाता है और हम उसको बाहर निकाल डालते हैं, पर इसके अंदर तो निज़ाम ही कुछ उल्टा हुआ पड़ा था। और हमारे उस्ताद साहब लग गए हमारी बाइक के अंदर गरारी डालने से। ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके से गरारी डालते हैं हम बाइक के अंदर। आप खुद भी घर के अंदर टाइमिंग चेंज कर सकते हैं, गरारी चेंज कर सकते हैं हमारी वीडियो देखकर। और जब भी अपने बाइक पे आप टाइमिंग चेन का काम करें तो जेन्युइन क्रोन लिफान की डाला करें या उसके अंदर एटलास होंडा की जेन्युइन आप टाइमिंग चेन डाली करें। और रूल है तो बिल्कुल क्रोन लिफान के जेन्युइन ही डालने चाहिए, क्योंकि जो लोकल क्रोन के अंदर और भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो जेन्युइन क्रोन के रूल होते हैं वो बिल्कुल ज़्यादा यानी कि उनकी उम्र होती है। और उस्ताद साहब ने तो इसके अंदर टाइमिंग चेन डाल दी और टाइमिंग गरारी भी डाल दी और रूलर भी डाल दिया। और इसके ना नीचे जो टाइमिंग राड था वो उसका भी जुगाड़ हुआ पड़ा था, उसको हमने जुगाड़ करके उसको सेट करना था। और उसका टाइमिंग राड जैसे हमने निकाला तो टाइमिंग राड के अंदर तो स्प्रिंग जो ब्रेक वाला होता है पिछली बैक ब्रेक वाला वही उसके अंदर डाला हुआ था। और माशाल्लाह से हमारी टाइमिंग जैन फिट हो चुकी है। ये देखें हम इसके अंदर जैन डालेंगे, जैन भी हम क्रोन लिफान के अंदर ही इसके अंदर पूरी किट डालेंगे। जैन हो गया, उसके अंदर चेसी रिंग हो गया, इसके मुकम्मल हम सेट डालते हैं 120 रुपये में डालकर। माशाल्लाह से देख सकते हैं कितनी खूबसूरती के साथ हमारे उस्ताद साहब काम कर रहे हैं। और दोस्तों ये 2021 मॉडल के अंदर इतना इसके इंजन का घटिया हाल हुआ पड़ा था कि हमारा देखकर इसके हमारे तो होश ही उड़ गए, क्योंकि इसका इंजन 2-3 बार अंदर से हुआ है और इसके अंदर के टापे जो वो भी बिल्ड थे। और जिस आदमी ने इस गाड़ी को खरीदा वो सीधा ही हमारे पास लेकर आया गाड़ी का, क्योंकि आप जानते हैं कि शोरूम की गाड़ी कितनी गंदी होती है और शोरूम के वाले तो ऐसे ही थूक से मकोड़ा चिमार देते हैं। और माशाल्लाह से हमारा ये देख सकते हैं आप हमारे कोयल कड़ा भी फिट हो चुका है माशाल्लाह। उस्ताद साहब इसके अंदर हम नट भी बोल्ट भी हम किट के अंदर मुकम्मल देते हैं। और दोस्तों इसकी तो अभी ट्यूनिंग भी रहती है। और जैसे इसकी ट्यूनिंग करेंगे ना, इसके जो हमने इसका कारपेटर खोला, कारपेटर के अंदर इतना इकट्ठा किया हुआ इतना कचरा था कि मैं क्या कहूँगी। जी हाँ से उन्होंने ये बाइक परचेज की थी, उन्होंने कभी इसका कारपेटर ही नहीं खोला था, इतना इसके अंदर कचरा था। और उस्ताद साहब माशाल्लाह टाइम गरारी डाल रहे हैं, टाइम गरारी के टाइम करते हुए सामने देख सकते हैं कितनी खूबसूरत तरीके से हमारे उस्ताद साहब टाइम की इसकी गरारी की सीधा कर रहे हैं। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, क्योंकि मेहनत तो होती है वीडियो बनाने में और हमारा बहुत सारे क्लिप्स निकालने में, और आपको क्या कहूँगी कि बहुत सारी एडिटिंग में मेहनत होती है। और दोस्तों आप देख सकते हैं टाइमिंग राड की क्या हाल हुआ पड़ा है। और टाइमिंग राड देख सकते हैं कि इतना गंदा हुआ पड़ता है कि हमने इसका जुगाड़ लगाकर इसको वापसी से बंद कर दिया और इसके अंदर टाइमिंग राड वाला रबर डाला और इसके बाद इसके अंदर स्प्रिंग डालकर इसको फिटिंग कर प्रॉपर तरीके से उस्ताद साहब ने इसको बिल्कुल इसके अंदर हाथ ही नहीं डाला, इसको बस थोड़ा सा रिपेयर करके फिर इसको बंद कर दिया। और उस्ताद साहब ने तो जब इसका हेड खोला था इसके अंदर छोटा सा टाइमिंग चैन वाला रूलर डालना भूल गया। और ये हमारे चाचा साहब मामा साहब जो है हमारे अड्डे के हैं। और ये देख सकते हैं हमारी टाइमिंग चैन इसके अंदर डाल चुकी है माशाल्लाह। वाह इसके अंदर और मैं क्या बताऊं कि इसके जो हेड है वो भी तकरीबन इतना गंदा हुआ पड़ा था कि इसको हमने पहले इसको बफ कर दिया था इसके इंजन को। और उस्ताद साहब तो इसके हेड को स्टार्ट करने वाले थे, अभी स्टार्ट करने से पहले इसकी टाइमिंग चैन जो थी वो बहुत सारी नीचे से टाइमिंग राड की भी टाइमिंग करनी थी और उन ऊपर नीचे से भी इसकी सेटिंग करनी थी। सेटिंग करने के बाद जब इसको स्टार्ट किया तो इसकी बड़ी ही लुक प्यारी आई थी, इसके इंजन की आवाज़ इतनी प्यारी थी कि आपको क्या बताऊँ। ये तो एंड में आपको पता चल जाएगा कि इसके इंजन का साउंड कैसा बना है। उस्ताद राज साहब ऐसा ऐसा इसके नट लगा रहे हैं, टी राड को एक्शन से घुमाते हुए। उस्ताद साहब देख सकते हैं कितनी स्पीड से, इतना उस्ताद साहब की स्पीड है कि मैं आपको क्या कहूँ। तकरीबन हमने टाइमिंग चैन 10 मिनट में डाली और 10 मिनट और 10 और 15 मिनट की शायद वीडियो थी हमारी। आप देख सकते हैं कितने प्यार से और कितने दिल से हमारे उस्ताद साहब काम कर रहे हैं भाई का। और हमारे मैग्नेट फिट करने का आप स्टाइल चेक करें तो दोस्तों हमारा पूरा प्रॉपर तरीके से काम हो चुका है। अब बाकी थोड़ा सा रहता है, इसकी टिक्की होगी और ऊपर से मैग्नेट हो गया। मैग्नेट इसका फुल टाइट हो चुका है, मैग्नेट टापा लगाएंगे, इसकी थोड़ी सी ट्यूनिंग करेंगे और इसके अंदर पेट्रोल डालेंगे, ऑयल डालेंगे और इसके बाद थोड़े से इसके सेटिंग करके इसको
हम रवाना करने वाले हैं। तो दोस्तों हमारी टिक्की भी लग चुकी है, ऊपर से हमारा छोटा गोल उस्ताद भी लग चुका है हमारे काम पर। और माशाल्लाह से हमने बाइक को स्टार्ट कर लिया, इतना प्यारा साउंड है इसको आप सुन सकते हैं। और दोस्तों हमारी लोकेशन है न्यू हमदानी पेट्रोल पंप के सामने हमारी शॉप है गिरानी ऑटोज, आप देख सकते हैं। तो व्यूअर्स उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको बहुत पसंद आई होगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, खुदा हाफिज।